तीन आश्चर्यजनक फैक्ट। नंबर 3, छोटे समय हमें गंध का पता नहीं चलता है क्योंकि छोटे समय हमारे सूंघने की क्षमता इनएक्टिव हो जाती है। फैक्ट नंबर 2, बिना तकिए सोने से कमर दर्द में आराम मिलता है और इससे रीढ़ की हड्डी यानी कि स्पाइनल कॉर्ड मजबूत होती है। नंबर 1, सुनने में ये अजीब लग सकता है पर ये सच्चाई है। जब इंसान खर्राटे लेकर सोता है उस वक्त सपने नहीं आते।